हाँ ये नाइटिंगेल, समझ गए? नाइटिंगेल बोलते हैं इसको। पढ़ी होगी स्टोरी। भूख लगा है। ऐसे कर सीधे सामने। ये सब मकाऊ है, मकाऊ बोली मकाऊ। थोड़ा और राइट साइड आओ ना तो दिख जाएगा। हाँ हाँ सब जगह वैसा ही बना रहता है। आके खा जाएगा तो तुम बच। हाँ हाँ